अब पुष्पा जी हमारे साथ जुड़ रही हैं मुजफ्फरनगर से। पुष्पा जी सवाल पूछिए। हाँ जी सर, मेरी मम्मी 72 साल की है जी। उन्होंने टीका लगवाया था, उसके बाद से बुखार हुआ लेकिन वो ठीक नहीं हुई, फिर उन्हें कोरोना हो गया जी। और अब उन्हें बहुत चिपचिपा पलवार और लाल खून आ रहा है, जबकि हम इलाज भी बहुत करा रहे हैं। जी डॉक्टर समीर, आपने सवाल सुना? नहीं जी, थोड़ी क्लैरिटी नहीं एक बार जी, इसीलिए मैंने सवाल पूछा। मैम एक बार क्वेश्चन अपना रिपीट कर दीजिए, शायद ऑडियो में थोड़े इश्यूज हो रहे थे आपके। हाँ जी सर, मुझे मलगम में ना बहुत खून आ रहा है, खांसी बहुत ज्यादा है। जी सर, इन्होंने वैक्सीन लगवाई थी, उसके बाद बुखार हुआ, बुखार के बाद कोविड हो गई और अभी जिस हिसाब से उन्होंने बताया कि खून आ रहा है। खून कहाँ से आ रहा है? ये बलगम खाते हैं ना और पेट में दर्द बहुत ज्यादा है। हाँ जी देखिए, इनको हो सकता है, इनको अगर ये खांसी में खून आ रहा है और थोड़ी सांस फूल रही है तो इनको कोविड निमोनिया हो गया होगा। ये हम अक्सर देखते हैं, कोविड में काफ़ी मरीजों को कोविड निमोनिया होता है, नॉट 100% पेशेंट्स में, लेकिन काफ़ी पेशेंट्स में कोविड निमोनिया होता है। और कोविड निमोनिया की जो सिवियरिटी होती है उसके डिपेंडिंग हम लोग ऑक्सीजन सैचुरेशन देखते हैं और हो सकता है कि इनको स्टेरॉइड्स की ज़रूरत पड़े। जो दूसरी चीज़ है कि इनके हो सकता है कि इनके जो ब्लड टेस्ट हुए हों, ब्लड टेस्ट में तो अगर थोड़ी प्रॉब्लम आती है तो हम कोविड में खून पतला करने की दवाई भी देते हैं। अगर खांसी में खून आ रहा है तो इनको डेफिनेटली अपने जो डॉक्टर हैं जिनसे इनका इलाज हो रहा है उनसे डिस्कस करें कि इनकी जो खून पतला करने की दवाई है, क्या उसको कंटिन्यू करना चाहिए, रोकना चाहिए, डोजेज कम करनी चाहिए, क्या करना चाहिए। लेकिन अगर खांसी में खून आ रहा है तो डेफिनेटली आप अपने डॉक्टर से संपर्क करिए, जल्द से जल्द सीटी स्कैन कराइए और हो सकता है इनको हॉस्पिटलाइजेशन की भी जरूरत हो। जी, अगले कॉलर हमारे साथ भोला जुड़े हैं हैदराबाद से। भोला जी अपना सवाल पूछिए। ये हमारा सवाल यही है, जो कि हमारे को हमेशा खांसी लगता है, तो क्या हम वैक्सीन लगवाना हम चाह रहे हैं, लगवा सकते हैं या नहीं? बिल्कुल लगवाइए सर। डॉक्टर डी गुप्ता ने बताया था कि आपको कोई बीमारी हो वैक्सीन जरूर लगवाएं। डॉक्टर समीर, इस पर आप भी कुछ कहना चाहेंगे इनके सवाल को सुनकर? देखिए, आज की तारीख में ऐसा, मतलब जैसे कि डॉक्टर गुप्ता ने बताया, अगर आपको हार्ट की प्रॉब्लम हो, मैं तो इंटरनेशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ, तो मेरे सारे मरीजों को हार्ट की प्रॉब्लम होती है। हार्ट की प्रॉब्लम हो, किडनी की प्रॉब्लम हो, बीपी की प्रॉब्लम हो, कैंसर हो, डायबिटीज हो, शुगर हो। कैंसर में तो डेफिनेटली अपने डॉक्टर से संपर्क कर लीजिएगा कि आपकी कौन सी फेज चल रही है ट्रीटमेंट की वैक्सीन लगवाने से पहले। लेकिन बाकी बहुत ही कम कॉन्ट्रा इंडिकेशन है आज की तारीख में वैक्सीन की, बहुत ही कम कॉन्ट्रा इंडिकेशन है। चाहे आपको कोई भी बीमारी हो, डायलिसिस हो, जरूर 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 जाके अपनी वैक्सीन लगवाइए। डेफिनेटली अपने डॉक्टर से संपर्क करिए इसके बारे में। और जैसे कि मैंने अभी बताया, अगर कैंसर है तो डेफिनेटली अपने डॉक्टर से संपर्क करके वैक्सीन का अप्रूवल लीजिएगा, क्योंकि कैंसर में कभी कभी इम्यूनोसप्रेसिव ट्रीटमेंट देते हैं और डिपेंडिंग अपॉन वो इम्यूनोसप्रेसिव का कौन सा फेज चल रहा है, हो सकता है कि आपको वैक्सीन कुछ हफ्तों के बाद लगवानी पड़े। बट फॉर द मोस्ट पार्ट यू शुड गेट अ वैक्सीन। प्लीज जाइए, वैक्सीन लगवाइए, क्योंकि यही एक बचाव है हमारे पास। जी, और जो सीरियस पेशेंट है, जैसा कि बार बार डॉक्टर साहब लोग, डॉक्टर समीर और डॉक्टर डी गुप्ता दोनों कह रहे हैं कि वो जरूर जाएं, क्योंकि आप में खतरा ज्यादा है। अगर कोविड आपको होता है तो फिर आपके ऊपर रिस्क ज्यादा रहेगा। सुरेश हमारे अगले कॉलर हमारे साथ जुड़े राजस्थान से। सुरेश जी सवाल पूछिए। मेरा सवाल ये है सर, मेरे को एक दिन बुखार आया हल्का सा जी, तो अभी 15-20 दिन हो गए, तो अभी ऐसा लग रहा है जैसे कमजोरी है शरीर के अंदर और तबियत के अंदर जैसे लग रहा है कि क्या काम करने की इच्छा नहीं होती है कुछ। जी डॉक्टर डी गुप्ता, क्या ये कोविड के सिम्टम्स नहीं है, बुखार और उसके बाद स्लब से वीकनेस? बिल्कुल, अगर आपको बुखार है, वीकनेस है, थकावट है, हल्की खांसी हुई है, या आपको सर में दर्द था, बॉडी एक था, शरीर में दर्द था, या आपको कोई हल्का लूज मोशन, वॉमिटिंग, पेट दर्द, ऐसे कोई भी 2-3 लक्षण भी आते हैं आपको, तो वो कोविड सस्पेक्ट बोलते हैं हम उसको। तो आपको तुरंत जांच करानी चाहिए। अगर जांच कराने के बाद अगर पॉजिटिव आते हैं तो आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए। अगर पॉजिटिव नहीं आते हैं तो डॉक्टर को दिखा के जो दूसरी कोई प्रॉब्लम है तो कंसल्ट करें, उसका इलाज कराएं। जी, सौरभ हमारे अगले कॉलर हैं पानीपत से। सौरभ जी अपना सवाल पूछिए। हाँ जी सर, मेरे पापा को ना मेनिया हुआ है, तो इसके बारे में कुछ बताएंगे, सलाह देंगे आप सर? डॉक्टर समीर, आई एम सॉरी, मुझे क्वेश्चन पूरा समझ नहीं आया। एक बार फिर से सवाल रिपीट कर दीजिए सर। सर मेरे पापा को ना मेनिया हुआ है, दिमाग की इनके फादर को सर निमोनिया हुआ है। और ये एक और डॉक्टर समीर इसमें क्वेश्चन है कि डिफरेंशिएट कैसे करें, क्योंकि सिम्टम्स बहुत सारे मिलते जुलते हैं। देखिए, अगर निमोनिया होता है, निमोनिया इज इन्फेक्शन ऑफ द लंग्स।
अगर किसी भी आदमी के लंग्स में इन्फेक्शन होता है तो उसको हम लोग कहते हैं निमोनिया। निमोनिया के कई कारण होते हैं। बैक्टीरियल निमोनिया, बैक्टीरिया में भी अलग अलग तरह के बैक्टीरिया होते हैं। वायरसेस से निमोनिया होता है, कोविड से निमोनिया हो जाता है, अगर कोई एस्पिरेशन कर ले उससे निमोनिया होता है। तो निमोनिया के कई कारण होते हैं। आज की तारीख में कोविड निमोनिया इज अ वेरी वेरी कॉमन कॉज ऑफ निमोनिया। निमोनिया, कोविड निमोनिया बहुत ही कॉमन कॉज है। इसको डायग्नोज करने के लिए कि क्या ये कोविड है या नहीं है, हम कुछ टेस्ट करते हैं। एक तो कोविड का टेस्ट करते हैं, देखते हैं आपकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री क्या है, आपके सिम्टम्स कैसे हैं। और जो सीटी स्कैन होता है, सीटी स्कैन में कोविड निमोनिया बाकी निमोनिया से अलग होता है, क्योंकि ये आपके फेफड़ों, ये फेफड़ों के सारी ऑल द पार्ट्स ऑफ द फेफड़े को अफेक्ट करता है। ऑल द लोब्स ऑफ द लंग कैन गेट अफेक्टेड विद कोविड निमोनिया। इसलिए सो एंड आज की तारीख में एवरी निमोनिया इज अ कोविड निमोनिया अंटिल प्रूवन अदरवाइज। यानी कि हर निमोनिया को हम कोविड निमोनिया मानते हैं अनलेस हम प्रूव कर पाए कि कोविड निमोनिया नहीं है। क्योंकि आज की तारीख में जो महामारी जिस तरह से भारत में फैली हुई है, हमें ये सोचना ही पड़ता है कि ये कोविड निमोनिया है। इलाज उसी प्रकार से करते हैं। जी, ये बड़ी बात आपने कही। आप पानीपत से अगले कॉलर हमारे साथ सौरभ जुड़ रहे हैं। सौरभ जी, अपना सवाल पूछिए। सौरभ जी, आप तक आवाज आ रही है? हेलो सर, मेनिया कह रहा हूँ, मेनिया हुआ है मेरे पापा को। डॉक्टर डी गुप्ता, एक बार सवाल दोहराइए सौरभ जी अपना। सौरभ जी, आप तक आवाज आ रही है? चलिए, शायद उनकी आवाज नहीं आ रही। बरेली से हमारे साथ सुबोध जुड़े हैं। सुबोध, सवाल पूछिए। डॉक्टर साहब, मैंने ना अभी अपनी माँ का RT-PCR कराया था दिल्ली से, वो नेगेटिव आया। फिर मैंने उनका एंटीजन वो भी कराया, वो भी नेगेटिव आया। फिर डॉक्टर के कहने पे मैंने उनका HRCTC कराया, उसमें 13 आया, जो उनका नंबर आता है। तो ऐसे में क्या पॉसिबिलिटी है? डॉक्टर डी गुप्ता जी, बहुत अच्छा सवाल है। ऐसे बहुत सारे मरीज हैं कोविड के जिनका जो RT-PCR नेगेटिव आता है। लगभग 30% पेशेंट ऐसे हैं इनका RT-PCR नेगेटिव आता है। इवन एंटीजन टेस्ट भी शुरुआत में पॉजिटिव आता है, बाद में बहुत बार नेगेटिव आता है। तो एंटीजन टेस्ट अगर नेगेटिव है तो हम रिलाई नहीं कर सकते। अगर आपका RT-PCR नेगेटिव है और सिम्टम्स आ रहे हैं तब भी हम RT-PCR पर रिलाई नहीं करते। अगर HRCT में 13/25 जो बता रहे हैं, जो फाइंडिंग आ रही है, इट मीन्स ये सिग्निफिकेंटली इन्वॉल्वमेंट है, मॉडरेट इन्वॉल्वमेंट है, छाती में निमोनिया हो रखा है, तो एक कोविड निमोनिया ही है। कॉज नॉर्मली 13 का स्कोर बता रहे हैं, मतलब बाइलेटरल इन्वॉल्वमेंट होगा लंग का। तो आपको तुरंत पेशेंट को आईसीयू में एडमिट करा के उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहिए। ट्रीटमेंट में हो सकता है ऑक्सीजन देनी पड़े, स्टेरॉइड देने पड़े, एंटीबायोटिक देने पड़े, ब्लड थिनर देने पड़े, और बाकी जो केयर है वो चाहिए होगी, सपोर्टिव ट्रीटमेंट चाहिए होगा। तो अगले 10-12 दिन हो सकता है उनको अच्छी केयर की जरूरत होगी। तो कृपया कर तुरंत कोविड अस्पताल में नियर बाय दिखाएं। उनके जो सजेस्टिव फीचर्स हैं जो उसके CT स्कैन के, वो कोविड निमोनिया के ही हैं। जी, राजस्थान से अगले कॉलर हमारे साथ हैं। गोविंद आपका नाम है। गोविंद जी, सवाल पूछिए। हेलो जी सर, सवाल पूछिए सर। और टीवी का वॉल्यूम थोड़ा कम कर दीजिए सर, ताकि आपका सवाल जो है वो सही तरीके से डॉक्टर सुनाई पड़े। सर हेलो जी सर, मेरे बड़े भाई है, उनकी शुगर लो होती है जी सर, और उनको पोलियो हुआ है बचपन से। तो उनको वैक्सीन लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए सर? ठीक है, लेकिन तमाम ये सवाल मैं डॉक्टर समीर को टॉस करूं उससे पहले दर्शकों से अपील है, सवाल पूछते वक्त टीवी सेट का वॉल्यूम जरा स्लो रखिए, ताकि डॉक्टर को आपका सवाल सही समझ में आए। सवाल का जवाब ज्यादा जरूरी है, टीवी पर आवाज सुनना कम। डॉक्टर समीर, 100% 100% अगर आपके जो आपके भाई हैं, जो आपने बताया, जो पोलियो से पीड़ित हैं, जिनको डायबिटीज है, कभी कभी शुगर लो हो जाती है, क्या उनको वैक्सीन लगवानी चाहिए? और अगर सिर्फ यही दिक्कतें हैं तो 100% लगवानी चाहिए उनको वैक्सीन, क्योंकि वो एक इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पर्सन हो सकते हैं। डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ में और प्रॉब्लम्स होती हैं, तो और उससे अगर उनको कोविड होगा तो कोविड ज़्यादा गंभीर होगा। तो यस, 100% वैक्सीन लगवाइए, 100% वैक्सीन लगवाइए, 100% वैक्सीन लगवाइए। जी।